हेलो दोस्तों, इसे देख सकते हैं। आज मैं आंध्र प्रदेश के द लॉर्ड्स टेम्पल श्री सीताराम टेम्पल में आ गया हूँ रामनवमी में। और यहाँ पब्लिक बहुत ज़्यादा क्राउड है। श्री रामनवमी के चलते आज यहाँ पर बहुत पब्लिक है। जैसे देख सकते हैं, मैं भी आ गया यहाँ दर्शन के लिए। पब्लिक बहुत ज़्यादा है और यहाँ के सीएम रेवंत रेड्डी भी सर अभी यहाँ पे कुछ ही टाइम में पहुँचने वाले हैं। इसके चलते यहाँ पर क्राउड बहुत आ चुकी है। और जैसे पब्लिक दर्शन के लिए देख सकते हैं, श्री राम जी का दर्शन के लिए देख सकते हैं। पब्लिक बहुत भारी मात्रा में आई हुई है यहाँ पर। श्री राम जी के चलता ये प्रेम, ये देखिए ये मंदिर है। अभी मैं भी लाइन में लगा हूँ, अभी मंदिर से थोड़ी पर दूरी पर हूँ।